खड़गपुर शहर में भारी बारिश के कारण कई इलाकों में घुटनों तक पानी जमने से लोगों को आवाजाही में हो रही समस्या। कल सुबह से ही भारी बारिश हो रही है, घने काले बादल छाए हुए हैं। दोपहर में खड़गपुर शहर में जोरदार बारिश हुई। खड़गपुर के इंद्रावती रोड पर दिन में गाड़ियों को लाइट जलाकर चलना पड़ रहा है। लगातार बारिश के कारण खड़गपुर के विस्तृत इलाकों में सबसे ज्यादा पानी खड़गपुर नगर पालिका के वार्ड नंबर 2 के न्यू टाउन और आनंद नगर इलाके में जमा हो गया है। यहाँ घुटनों तक पानी में सफर करना पड़ता है। खड़गपुर नगर पालिका के IPP 8 अस्पताल के बाहर घुटनों तक पानी जमा हो गया है। वहीं खड़गपुर नगर पालिका से लेकर फायर ब्रिगेड के पास भी भारी मात्रा में जल जमा हुआ है। साथ ही गिरी मैदान रेलवे स्टेशन के मुख्य द्वार पर घुटनों के ऊपर तक जल जमा हुआ है।